હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુક ટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દીની સ્વાયોધ્ય પોથીનો પાઠ ચાર પુસ્તક હમારી મિત્ર પાઠ ચારના સ્વાયોધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ ચાર પુસ્તક હમારી મિત્ર सौ प्रथम प्रश्न नंबर एक और सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए सवाल नंबर एक सुंदर फूलों और पत्तियों से बने गुच्छ को खालिज्ञा कहते हैं जवाब सी गुलदस्ता मन की सफाई का कार्य खालिज्ञा करती है पुस्तकें करती है त्रन मूल्यहीन शब्द का विलोम शब्द खालिजिया है जवाब थे डी मूल्यवान है चार पत्र खालिज्ञा का महत्व बताया गया है पत्र में किताबों का महत्व बताया गया है पांच ज्ञान प्राप्त करने की उत्सुकता के लिए सही शब्द खालिज गया है जिज्ञासा है। लिखिए सवाल नंबर एक पत्र में पता किस और लिखा गया है पत्र में पता दाई और लिखा गया है पत्र किसने किस लिखा है पत्र पूजन ने मित्र मनोज को लिखा है पाठशाला में कौन सा अभियान चल रहा था जवाब पाठशाला में वाचे गुजरात का अभियान चल रहा था चार पत्र कब और कहां से कहा अगस्त दो हजार अग्यारह को एक सौ पिचानवे उमिया नगर सोसाइटी मुंद्रा जिला कच्छ से लिखा गया है पांच वाचे गुजरात अभियान के दौरान कौन सा सूत्र घोषित किया गया था वाचे गुजरात अभियान के दौरान जो पुस्तक के मित्र वो मेरे भी मित्र यह सूत्र घोषित किया गया था प्रश्न नंबर छह मनोज ने कौन सा संकल्प किया था मनोज ने संकल्प किया था कि दोस्तों के जन्मदिन या शुभ अवसरों पर शुभकामना के साथ साथ किताबों की मूल्यवान भेंटे देंगे साथ किताबें हमें क्या क्या देती है किताबें हमें ज्ञान प्रेरणा मनोरंजन और जीवन के प्रति नई दृष्टि प्रदान करती है आठ किताबों के बारे में पूज्य गांधी जी के विचार क्या है किताबों के बारे में पूज्य गांधी जी ने कहा था कि पुस्तकें मन के लिए साबुन का कार्य करती है मन में जो अज्ञान है अंधकार है उसे मिठा कर ज्ञान का संचार करती है त्यार बाद प्रश्न नंबर बे अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तमारा जन्मदिवस पर तमारा मित्र ने आमंत्रण कर तो पत्र लिखवा है सौ प्रथम तुम सरनामु लखवा मैं अहियाँ एक रूप सूरत जिलानामू लिखे जे दिवसे ते पत्र लखो तारीख लखवा तमरा मित्र नु नाम लखवा प्रियमितुल नमस्कार मित्र नाम लखवा है मुझे आशा है कि तुम स्वस्थ और खुशहाल हो गये मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मेरा जन्मदिन 26 एक 2025 को है और मैं इस खास दिन को तुम्हारे साथ मनाना चाहता हूँ इस मौके पर मैंने एक छोटा सा आयोजन रखा है और तुमसे अनुरोध है कि तुम इस आयोजन में हमारी खुशियों में शामिल हो तुम्हारी उपस्थिति मेरे लिए बहुत मायने रखेगी और हम साथ में उस दिन को यादगार बना सकते हैं आयोजन की शुरुआत पाँच बजे होगी और स्थान एक स्वागत सोसाइटी सूरत है तुम्हें यह सुनिश्चित करना है कि तुम समय पर पहुंच सको ताकि हम मिलकर अच्छे समय का आनंद ले सके मुझे पूरा विश्वास है कि तुम्हारा साथ हमें बहुत खुशी देगा और हम सभी इस दिन को मिलकर मनाएंगे कृपया अपनी उपस्थिति की पुष्टि जल्दी कर देना ताकि मैं सभी व्यवस्थाएं सही से कर सकूं। ली तुम्हारा दोस्त तुम्हारे नाम लख्यार प्रश्न नंबर त्रन अ डाकघर जाकर पोस्ट कार्ड अंतरदेशीय पत्र और लिफाफे के मूल्यों का पता कीजिए और उनमें क्या अंतर है वही लिखिए अहिया कार्ड विषय लिखी सकू मूल्य छे पचास पैसे या फिर एक रुपया होगा पोस्ट कार्ड खुला होता है इसमें लिखने के लिए अधिक जगह नहीं होती है त्यार पी आंतरदेशीय पत्र ढाई रुपये इसके लिखने के बाद तीन ओर से मोड़ कर बंद किया जा सकता है इसका उपयोग केवल अपने देश में ही हो सकता है और तीजू लिफाफा उसकी कीमत पाँच रुपये है अलग कागज पर पत्र लिखकर બે તમોલી તો તંબોળી અથવા પાનવાળો ત્રણ બજાજ તો કાપડિયો ચાર હલવાઈ તો કંદોઈ પાંચ પંસારી તો ગાંધી ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ત્રણ જોડ મિલાઈએ એક ખાટલો ભરનાર તો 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 ખટબુના ડાકિયા ખરાદી ઘડિયાળી કુંજડા ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ચાર ચિત્રકો દેખ કર નિમ્નલિખિત વાક્ય પડીએ ઓર ક્રિયા કો જાણીએ અહીંયા એક ચિત્ર જોઈ શકો છો તે તેના આધારે આપણે કઈ કઈ ક્રિયાઓ થાય છે એ જાણવાની છે અને સમજવાની છે बीजू चित्र है तेनी अंदर जो सको हिचका खाए छोकर दौड़े यह एक बाग है बच्चे झूला झूल रहे हैं माली पौधों को पानी दे रहा है कुछ व्यक्ति आपस में बातचीत कर रहे हैं बच्चे दौड़ रहे है इन वाक्यों में कहीं कुछ कार्य हो रहा है जो पद किसी कार्य करने होने का बोध करवाए उसे क्रिया कहलाता है जैसे कि लिखना पढ़ना चलना दौड़ना खाना पीना खेलना देखना हंसना आदि शब्द क्रियाएँ हैं ઉપર્યુક્ત ક્રિયાઓ કા વાક્યમાં પ્રયોગ કીજીએ હવે આપણે આ ક્રિયાઓને વાક્ય પ્રયોગ કરવાનો છે એક પઢના શામ પુસ્તક પઢ રહ છે બે ચલના રમેશ સડક પર ચલ રા છે ત્રણ દોડના વહ મેદાન મે દોડ ચાર ખાના પૂર્વા ખાના ખા રહી હે પાંચ પીના રંજના પાણી પી રહી હે આ રીતે આપણે આપેલી ક્રિયાઓનો વાક્ય પ્રયોગ કરીશું છ ખેલના પવન કો મેદાન મે ખેલ રહ્યા सात देखना सपना टेलीविजन देख रही है आठ हंसना सब बच्चे आकाश के सामने देख रहे हैं प्रश्न नंबर पांच चित्रों को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए चित्र नीचे आप जवाब लिखवाना एक स्कूटर वाला क्यों रुक गया है ट्राफिक सिग्नल पर लाल लाइट शुरू होने से स्कूटर वाला रुक गया है बे ट्राफिक सिग्नल में कितने रंग की लाइटें होती है ट्रैफिक सिग्नल में तीन रंगों की लाइटें होती है लाल हरा और पीला रंग की तरह साइकिल वेला हाथ को क्यों दिखा रहा है साइकिल दाईं तरफ मुड़ना चाहता है इसलिए हाथ दिखा रहा है चार दूसरे चित्र में लड़का किस ओर चल जा रहा है दूसरे चित्र में लड़का दाई ओर चला जा रहा है पांच पहले चित्र में लड़का क्या कर रहा है पहले चित्र में लड़का फुटपाथ पर चल रहा है ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ નીચે દઈએ ગયે સંકેતો પહેચાનીએ અહીં છે બે સંકેત આપેલા છે પહેલું છે ભારતીય ડાક એનો સિમ્બોલ છે અને બીજું છે ડાક બોક્સ એટલે કે ટપાલ નાખવાની પેટી છે ત્યાર પછી મોબાઈલનો ઉપયોગ કરવો નહીં તો મોબાઈલ ઉપયોગ નિષેધ કાર નિષેધ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર સાત નિમ્નલિખિત વાક્યો પઢીએ એક પૂજનને પત્ર લિખા બે મેં પુસ્તક પઢતા હું

જન્મદિન કે અવસર પર ગુલદસ્તા નહીં પરંતુ કિતાબો કે ભેટ દેની ચાઇએ પુસ્તક દેતી ઓર ભલે બુરે કા ફર્ત બતાવી ઉપર્યુક્ત વાક્યો મેં દો સ્વતંત્ર ઉપવાક્ય હૈ જો પરંતુ તથા ઓર દો સંયોજકે જુડે હૈ અત ઉસે સંયુક્ત વાક્ય કહેતે હૈ એટલે કે અહીં આપેલા વાક્ય છે એની અંદર બબ્બે વાક્ય છે એ પરંતુ અને ઓર વડે જોડાયેલા છે તેથી આને સંયુક્ત વાક્ય કહેવાય છે તો આવા ઓર પરંતુ એવમ તથા યા યાસીલી આદિ આવા શબ્દોને આધારે આપણે संयुक्त वाक्य बनावा एक पूनम पूनमे किताब पढ़ी परंतु उसे समझ नहीं आई मैं स्कूल आया और वह घर चला गया उसे सेब पसंद नहीं है लेकिन केले उसे बहुत पसंद है आ रीते तब तमने मन गमता बीजा कोईपण वाक्य लखी शको निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए गांधीजी ने कहा था कि पुस्तकें मन के लिए साबुन का कार्य करती है

વિશાલ ખરીદા હૈ નલ કહ આ ત્રણે મિશ્ર વાક્ય છે આવી રીતે તમારે મિશ્ર વાક્ય લખવાના છે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ નિમ્ન લિખિત વિષય કે બાર લિખે આપણત દિન સમારોહ કા વૃતા વર્ણન લિયે हमारी पाठशाला में 26 जनवरी 2025 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर एक भव्य समारोह आयोजित किया गया सुबह सुबह स्कूल के प्रांगण में शिक्षक और विद्यार्थी बड़ी धूमधाम से एकत्रित हुए विद्यालय के प्रधान आचार्य ने सबसे पहले राष्ट्रीय ध्वज को फहराया ध्वजारोहण के साथ ही हमारे समस्त विद्यार्थियों ने जन मन गाया ध्वजारोहण के बाद प्रधान आचार्य ने अपने संबोधन में गणतंत्र दिवस के महत्व पर प्रकाश डाला और हमें अपने देश की एकता अखंडता और संविधान के प्रति सम्मान रखने की प्रेरणा दी इसके बाद विद्यालय के विभिन्न कक्षा के छात्रों ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी कक्षा दस के विद्यार्थियों ने एक नृत्य प्रस्तुत किया जो भारतीय संस्कृति और एकता का प्रतीक था कक्षा आठ के विद्यार्थियों ने देशभक्ति गीत प्रस्तुत किया जिसे सुनकर सभी का मन प्रसन्न हो गया कक्षा सात के छात्रों ने एक नाटक प्रस्तुत किया जिसमें भारत के संघर्ष और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संविधान की महत्ता को दर्शाया गया यह नाटक सभी के दिलों को छू गया समारोह के दौरान विद्यालय में विभिन्न प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरस्कार भी दिए गए चित्रकला निबंध लेखन और भाषण प्रतियोगिता में पहले स्थान प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को प्रधान आचार्य ने शिल्ड और प्रमाण पत्र प्रदान किए समारोह का समापन भारत माता की जय के उद्घोष के साथ हुआ गणतंत्र दिवस का यह समारोह न केवल हमारे राष्ट्रीय पर्व का उत्सव था बल्कि यह हमें अपने देश के प्रति प्रेम और कर्तव्य की भावना सिखाता है धन्यवाद આવી રીતે તમે તમારી શાળા વિશે લખી શકો છો અહીં આપણા પાઠ ચાર ના પ્રશ્નો જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ છ અને હિન્દી વિષયની સ્વાયન પોથી તમામ પાઠના પ્રશ્નોના જવાબના ના જવાબ વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ છ હિન્દી સ્વાયન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટ મેળવી શકો છો પ્લેલિસ્ટની ની લિંક વિડીયો ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલી છે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુક ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુક અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો आभार दोस्तों